हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। बच्चों के सर्दी खांसी जुकाम को कैसे ठीक करें, सर्दी खांसी जुकाम से कैसे छुटकारा दिलाएं, आज हम इस वीडियो में जानेंगे। क्योंकि सर्दियों का मौसम आ गया है तो इस टाइम में बच्चों के सर्दी खांसी जुकाम होने की बहुत ज़्यादा ही चांस हो जाता है और हमें काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। साथ ही साथ बच्चों को भी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम को बहुत जल्द ठीक करने के कुछ ऐसे ही अचूक घरेलू उपाय के बारे में, जिससे आप आसानी से बच्चों के ऊपर ट्राई कर सकते हैं और सर्दी खांसी जुकाम से उन्हें बहुत जल्दी छुटकारा दिला सकते हैं। क्योंकि हम बच्चों को ऐसे नॉर्मल सर्दी खांसी जुकाम होते रहते हैं तो हम बाहर का ज़्यादा दवा देना पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, या ज़्यादातर दवा कुछ लोग देना नहीं पसंद करते हैं। जैसे कि कुछ ऐसे ही घरेलू उपाय ट्राई करें जिससे आसानी से इन सभी समस्याओं से बच्चों को छुटकारा मिल सके। तो आज बहुत ही इफ़ेक्टिव और पावरफुल नुस्खा आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। सबसे पहले हम जानेंगे कि सर्दियों का मौसम आ गया है, तो इस समय बच्चों को कोशिश करें कि सर्दियों से बचा कर रखें, उन्हें गर्म कपड़े सही टाइम पर पहनाएँ और हवा से दूर रखें छोटे बच्चे को। क्योंकि नवजात शिशु को हवा से दूर रखना ही बहुत ही बेहतर हुआ, क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं तो उन्हें हवा के संपर्क में आने के कारण भी उन्हें सर्दी खांसी जुकाम बहुत जल्दी हो जाता है। और सर्दी खांसी जुकाम को ठीक करने के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव और असरदार नुस्खा अभी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, जिससे आप दिन में यदि 2 से 3 बार ही करते हैं तो यकीन मानिए बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम बहुत जल्दी ठीक होता है और बहुत ही असरदार काम करता है। आप चाहे तो बड़े पर भी अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि छोटे बच्चों को भी कर सकते हैं, आप किसी भी को अप्लाई कर सकते हैं और इन सभी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। बहुत ही इफ़ेक्टिव और आसान नुस्खा है, जिससे आपको आसानी से किचन में उपलब्ध होगा और आप इसे ट्राई कर सकते हैं और आसानी से आप इसे बना सकते हैं। आपको इसमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि बहुत ही इजी और आसान नुस्खा है, जिसे आपको बनाना बिल्कुल आसान होगा और आप आसानी से इसे अप्लाई भी कर पाएंगे। ज़्यादा आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले हम जानेंगे कि सरसों तेल बहुत ही अच्छा होता है। मस्टर्ड ऑयल हमारे सेहत के लिए, खास करके सर्दियों में इसका तो वाह बहुत ही अच्छा उपयोग होता है, शरीर को गर्म रखता है। तो हमें लेना है मस्टर्ड ऑयल, आप जितना बनाना चाहते हैं उस अनुसार ले लें। उसके बाद जो हमें लेना है अजवाइन, 1 चम्मच के बराबर में लेना है अजवाइन, और उस अजवाइन को आपको गर्म तेल में, यानी कि तेल डालना है, थोड़ी सी गुनगुना तेल हो जाए तो 1 चम्मच आप उसमें अजवाइन डालें। जी हाँ दोस्तों, 1 चम्मच के बराबर में आपको अजवाइन डालना है। अजवाइन का तासीर जो होता है गर्म होता है, सर्दी खांसी जुकाम को जड़ से ख़त्म करने में बहुत ही अच्छा माना जाता है। उसके बाद जो हम इसमें ऐड करेंगे वो है लहसुन। 5 से 7 कलियां लहसुन को छीलकर और उसमें आप कुचलकर ऐड कर दें। तीनों को आपको अच्छी तरीके से पकाना है। याद रखें कि लहसुन आपको जलना नहीं चाहिए। उसके बाद इस गुनगुने तेल को बच्चे को आप हाथ के हथेलियों और पैर के तलों और सीने में अच्छी तरीके से मसाज करें। दिन में 4 से 5 बार कर सकते हैं। छोटे और बड़े सभी पर आप यह नुस्खा अप्लाई कर सकते हैं। यकीन मानिए सर्दी खांसी जुकाम को जड़ से ख़त्म करने में बहुत ही अच्छा होता है। और यदि आपको सर्दी खांसी जुकाम नहीं भी हुआ है तो आप सर्दियों के मौसम में पूरे सर्दी इससे ज़रूर तेल से मालिश करें। आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा और शरीर भी अच्छा रहेगा। आपको आलस, कमजोरी, थकान बिल्कुल भी नहीं होगी। तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही इफ़ेक्टिव और पावरफुल यह तेल होता है। आप चाहे तो बनाकर भी रख सकते हैं, अगले दिन भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें, ताकि इसका फ़ायदा और लोगों को भी मिल सके और इसका फ़ायदा आसानी से और लोगों को भी मिल सके। और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें, ताकि हमारा जो भी न्यू वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिल सके। नमस्कार।